कंटेंट क्रिएशन में नए हो और नहीं पता ये साउंड इफ़ेक्ट्स कैसे लगते हैं, तो चलो मैं बताती हूँ। तो आप सबसे पहले InShot ऐप पे आएंगे। इसके बाद ये ऐप मैंने बता दूँ बिल्कुल फ्री है, कोई रिचार्ज नहीं कराना। फिर वीडियो सेलेक्ट करेंगे, जिस वीडियो पे आपको साउंड इफ़ेक्ट चाहिए। ये सेलेक्ट करने के बाद आप अपनी वीडियो में वो जगह सेलेक्ट करेंगे जहाँ पर आपको वो साउंड इफ़ेक्ट चाहिए लगाना है। जैसे मैंने सेलेक्ट कर लिया। आप साउंड पे जाएंगे और इफ़ेक्ट पे। तो ये देखिए कितने सारे साउंड इफ़ेक्ट्स हैं। आपको जो भी अच्छा लग रहा है साउंड इफ़ेक्ट, आप उसको चूज़ करके अपनी वीडियो पे लगा सकते हैं। जैसे ये मैंने बटन वाला लगा लिया। देखिए इतना सिंपल था। ऐसे और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो।